एक सवाल अभी YouTube से आया था हमारे पास तो पूछा था कि, कि हाफिज साहब ये बता दीजिए कि औरतों का अज़ान के वक्त में दुपट्टा ओढ़ लेना और तो साथ ही साथ तिलावत के वक्त भी हमें समझाया जाता है कि दुपट्टा ओढ़ लें तो क्या ये आ, सही है इस्लाम के अंदर है या नहीं तो ये सवाल आया है YouTube कमेंट्स के अंदर कि बता दीजिए कि दुपट्टा ओढ़ना तिलावत के वक्त में और अजान सुनकर दुपट्टा ओने ओढ़ने का एक तरीक़ा हमारे यहाँ राइज है और ये हमने भी देखा है शुरू से देखते आ रहे हैं कि बच्चियों को ये सिखाया जाता है कि बेटा अगर अजान हो रही है तो आप फौरन सर को ढाँप लीजिए जैसे कि सर अज़ान के अंदर कोई ऐसे कलिमात हों के सर को ढाँप लिया जाए इस तरह से गुमान करके सर को औरतें फ़ौर ढाँप देती हैं और अगर आप किसी से पूछेंगे कि भाई सर ढाँपने का हुक्म क्या है तो वो कहेंगे कि ये सर ढापना अजान के आदाब में से आता है ये आदाब किसने तैयार किए भाई वो मुझे बता दीजिए कि वो आदाब तैयार करने वाला कौन है और इनके ऊपर इतनी सख्ती से अमल दरामद क्यों करवाया जा रहा है अगर इन आदाब को किसी ऐसे ही आदमी ने तैयार किया है जिसकी दीन में शरीयत में कोई हैसियत ही नहीं है अगर आप इसको अल्लाह के वसूल से मंसूब करके कोई रिवायत घर देते तो बात समझ में भी आती कि हाँ अल्लाह के वसूल से मंसूब करके बयान किया जा रहा है तो कोई इसकी अहमियत भी समझी जाती है इसी के रिवायत घर की अहमियत दिलाई गई है उसकी लेकिन जब किसी रिवायत में ही मौजूद नहीं है कुरान की तो बात ही मैं क्या करूँ किसी रिवायत के अंदर भी मौजूद नहीं है कि अजान सुनकर जो है ना आपको सर को ढाँप लेना है और ख़ास तौर तो पर यह हुक्म औरतों के लिए होगा मर्दों के लिए इसमें मुकम्मल गुंजाइश मौजूद है कोई सख्ती और कोई उनके ऊपर फरीज आयद नहीं होता है मर्दों के बारे में तो कभी नहीं सुना होगा आपने कि अजान के टाइम पर सर ढाप ले सर तो दोनों के सर ही हैं बाल तो दोनों के बाल ही हैं जिस तरह मर्दों के सर हैं उनके बाल हैं इस तरह औरतों के सर हैं उनके बाल हैं के तवील या कसीर होने से क्या फर्क पड़ता है बालों के तो आपने कभी मर्दों के बारे में ये नहीं सुनाऊंगा कि मर्द अपने सर को ढाबे क्योंकि ये आदाब बयान करने वाले चूंकि मर्द थे तो उन्होंने अपने लिए मुकम्मल गुंजाइश वहाँ पर रखी औरतों को काम पर लगाया कि आप अपने सर को ढाप दीजिए ऐसी मैंने ख़वात देखी हैं हमारे घरों में हमारे महाशरों के अंदर जैसी अजान होती है फ़ौरन से दुपट्टे की तरफ भागती हैं दुपट्टा नहीं होता तो सर पे कोई टोलियाँ रख लिया कोई चादर रख ली वो तो शुक्र है कि सिर्फ चादर और कपड़े तक बात है अगर किसी ने इनको समझा दिया होता कि भाई सर ढांपना ही है अब कुछ भी करो तो बेचारा कब पतीली रखी होती तो पतीली सर पर रख लेती सर ढाँपने के लिए उस सर ढाँपना भी चादर से ही होगा अपने हाथ को सर पर रख के सर ढाँप लें तो आदाब बनाने वाले भी चूंकि ये मर्द थे उन्होंने आदाब बयान कर दी है उस आदाब को ऐसे दांतों से पकड़ लिया गोया कि लोग समझते हैं ये कोई दीन का हुक्म है कि सर को ढापना औरत के लिए लाजिम अजान सुनकर ऐसे ही तिलावत सुनकर या तिलावत करते हुए तिलावत करते हुए तो चलें आप कहते हैं कि ये भी कुरान की अदब में से आता है कि मर्द और औरत दोनों सर को ढाप लीजिए ये अदब बनाने वाला कौन है इसका कोई नाम पता किसी को नहीं मालूम किसने बनाया है अदब किसने ये अदब जारी फरमा दिया ज़रा मालूम तो करें जो अदब बयान करने वाले हैं आपको कि ये अदब किसने बनाया है किसने बनाया है किसी रिवायत में तो कहीं नहीं लिखा हुआ कि कुरान पढ़ते हुए सर को ढाँप लें मर्द औरत ख़ुद ही अदब बनाते हैं खुद ही उसके ऊपर सख्ती से अमल दरामद करते हुए नज़र आते हैं अदब इसके अंदर क्या है औरत के बारे में कहते हैं कि अगर औरत कुरान की आवाज़ सुने तिलावत सुने तो अपने सर को ढाँप दें भाई मर्दों को ये आपने क्यों गुंजाइश की हुई है कि वो सर क्यों तो ना ढाँपें मैंने बाकायदा ऐसे लोगों को देखा है ऐसी खुवात को देखा है कि जो बच्चियों को तरबियत करते वक्त ये सिखाती हैं बल्कि उनको प्रैक्टिकल करके दिखाती हैं कोई अगर ये अमल नहीं करती उसको तो सख्ती वाला पहलू अपनाती है कि अपने सर को तिलावत के वक्त फ़ौन से ढाँप लेना है इतनी सख्ती फ़कत किसी के बनाए हुए अदब के ऊपर जिस पर ना आपके पास कुरान की कोई आयत है ना आपके पास अपनी मौजूदा और घड़ी हुई रिवायात हैं उस पर इतनी सख्ती करवाने का मकसद क्या है क्यों करवाई जा रही है इतनी सख्ती इतना उसको राइज किया हुआ है कि मैं नहीं समझता कि लोग इसको सिर्फ़ अदब समझते होंगे मुझे तो ऐसा गुमाने गालिब होता है गोया कि ये अदब नहीं बल्कि ये वजूब के ज़ुमरे में लाकर लोगों में राइट किया जा रहा है ये दोनों आमाल को अजान के वक्त दुपट्टा ओढ़ने को भी ऐसे ही वजूद के ज़ुमरे में बयान किया जा रहा है अदब के नाम से और ऐसे ही कुरान की तिलावत सुनकर भी इसको वजूद के ज़ुमरे में ही जारी व सारी किया हुआ है तो किसकी अदब है किसने बनाए हैं જરા માલુમત કરેંગે ઉન લોગો સે જો આપકો આદاب શીખાતે હે ઉનસે પૂછે તો ભાઈ આદاب કોન હે જિસને ય આદاب બનાયે હે ઓર ઇનકે ઉપર ઇતની શક્તિ સે હમલ દરામત કરને કી تنબીહات ભી આપ આએ રોસ્ટ karte rehte હે ઓ લુગો કો બતાતે રહેતે હે કે નહીં અદબ કો ખ્યાલ રખે આપ તો ઇંકી કોઈ હૈસિયત નહીં હે दीन કે અંદર ના તો اذાન કે વક્ત દુપટ્ટા ઓડને કી ટોલી ઓડને કી રૂમાલ પહેનને કી देगचियाँ सर पे रखने की या हाथ सर पे रखने की ऐसी कोई हाजत नहीं है आपके सर से कोई दुश्मनी नहीं है इस्लाम की और ना ही इस्लाम आपको कुरान की तिलावत सुनते वक्त या करते वक्त इसका पावन बनाता है कि आप अपने सरों को ढांपें आपके सरों से क्या ताल्लुक़ है इस्लाम का इस्लाम इंसानियत की फ़लाह व बहबूद के लिए आया था या आपके सरों को ढकवाने के लिए आया था वो भी ख़ास तौर तो पर औरतों के लिए बात कर रहा हूँ कि कोई हैसियत है नहीं है इसको आप ध्यान रखते बिठा लीजिए ये सब लोगों के खुद साख ताजा है आ, सर ढापने का भी तो एक बनाया हुआ है कि सर का ऊपरी हिस्सा ढाप के कहते हैं सर ढापिया मैंने अक्सर लोगों से मालूमत भी की है पूछा भी है एक साहिब से मैंने ये बात पूछी थी उन्होंने कहा कि नमाज के वक्त में सर ढाँप लेना चाहिए ज़रूरी है और सर ढाँपना सुन्नत है तो मैंने उनको देखा मैंने कहा आपने तो टोपी लगाई हुई है तो सर तो नहीं ढपा हुआ आपका सर तो पूरा है आपका तो कह रहे नहीं सर ढापा हुआ है मैंने ऊपर के हिस्से को ढाँप लेने को ये सर ढाँपना कह देते हैं अच्छा उस वक्त मैं हदीस पे काम कर रहा था मैंने उनसे पूछा आप मुझे बताइए सर का मसा कैसे करते हैं आप तो उन्होंने कहा कि मैं सर का मसा यहाँ से शुरू करता हूँ और पीछे तक लेके जाता हूँ तो मैंने कहा सर यानी आप समझते हैं कि पूरा यहाँ से लेकर पीछे तक गुद्दी तक जो बाल जा रहे हैं ये पूरा सर से उमा करते हैं आप कह रहे हैं हाँ इसका मसा करता हूँ तो मैंने कहा जब मसा इसका कर रहे हैं तो सर आपने ढापा हुआ है अपनी छोटी सी टोपी से इसका सिर्फ ऊपरी हिस्सा आपका सर का ढपा हुआ है और आप लोगों को कह रहे हैं मैंने सर ढापा हुआ है यानी कि जुस को आप कुल बयान करके लोगों में राइज कर रहे हैं अगर सर ढापने की दावत देते हैं तो सर तो मुकम्मल है आपका फिर सर का एक एक बाल आपका उसमें शुमार होना चाहिए तो फिर टोपी लगा के ये हक कैसे अदा हो सकता है आप ये कैसे समझ सकते हैं मेरा सर ढाँपा हुआ है आप ये क्या मैंने सर का ऊपरी हिस्सा ढाँपा हुआ है बाकी साइड का सर तो मैंने खुला छोड़ा हुआ है सबके खुले हुए हैं तो जो बेअदबी के फतवे आप दूसरों पर जड़ते हैं आप ख़ुद भी उसके ज़द में आना शुरू हो जाएँगे वो स्कूल्स के अंदर कॉलेज़ के अंदर हमारे जैसे माशरों के यूनिवर्सिटीज़ के अंदर बच्चियों को तमबीहा की जाती है चलें यूनिवर्सिटीज़ में तो ड्रेस नहीं होता कॉलेज यूनिवर्सिटी में ड्रेस होता है उसमें एक छोटी सी वी होती है उस वी को सर पर ढाँप देते हैं बच्चियों को कहते हैं कि सर ढाँप दिया तो वो तो छोटी सी वी है वो क्या सर ढाँपेगी तो ख़ुद साख्तः मुतवज़ा जो आदाब हैं इनको वजूह के ज़ुमरे में लाकर बयान करना और जो ना करे उसके ऊपर बेअदबी के फतवे जड़ देना ये किसी का भी हक नहीं है ये अपने हक़ से तजावुज़ करने वाली बात है अपने हक़ से तजावुज़ ना कीजिए खुद से अदब के ठेकेदार नहीं बनना है हमें